दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एग्जामिनेशन एबडोमेन कैसे करते हैं। आगे फाइनल ईयर में जितने सब्जेक्ट हैं, मेडिसिन हो, सर्जरी हो, ऑब्स्टिन हो, पीडियाट्रिक हो, सभी के अंदर हमें एबडोमेन एग्जामिनेशन करना होता है। और मेनली एग्जामिनेशन के 4 पार्ट होते हैं: इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन। तो पहले पार्ट में इंस्पेक्शन में हमें देखिए क्या क्या पता होना चाहिए। सबसे पहले पॉइंट आता है कि एक्सपोजर कहाँ से कहाँ होना चाहिए। एक्सपोजर होना चाहिए निपल टू मिड थाई, ठीक है। एग्जामिनर देखता भी है और पूछ भी सकता है। साइड नॉर्मली हम राइट साइड और पेशेंट खड़े होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कॉन्टूर कैसा है एब्डोमेन का। नॉर्मल क्या होता है, क्या क्या हो सकता है। स्कैफोइड हो सकता है, नॉर्मल हो सकता है और डिस्टेंडेड हो सकता है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं लोकलाइज्ड बल्ज है, फुलनेस है पूरे एब्डोमेन के अंदर। उसके बाद हम चेक करेंगे स्किन और एब्डोमेन, स्ट्रैप प्रेजेंट है नहीं है, रेडनेस प्रेजेंट है नहीं है, स्कार कोई प्रेजेंट है तो हम उस स्कार को डिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद नोडुल देखते हैं। उसके बाद डिस्टेंडेड वेन देखते हैं, एक पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो देखेंगे उसके अंदर। उसके बाद हम ब्रांडिंग मार्क एंड टैटूइंग इन इनगोज्ड वेन, ठीक है, वहाँ पर हम देख सकते ये चीज़ें स्किन में देखते हैं हम। नेक्स्ट आता है एम्बिलिकस। एम्बिलिकस में देखिए पोजीशन अपवर्ड या डाउनवर्ड। डाउनवर्ड नोलियोसाइटिस में देखने को मिलता है। और स्ट्रेस्ड आपकी हो सकती है एम्बिलिकस, इवर्टेड हो सकती है, या हर्निएशन कोई वहाँ से हो सकता है, ठीक है। ये नॉर्मली आपका वो है कि यदि ये नॉर्मल ब्लड फ्लो होता है, ठीक है, यदि तुम्हारा, लेकिन ये जो सुपीरियर वेना और इन्फीरियर वेना ऑब्स्ट्रक्शन में इसका ब्लड फ्लो चेंज हो जाता है। पोर्टल हाइपरटेंशन में नॉर्मली सेम रहता है, लेकिन जो फ्रीक्वेंसी वो बढ़ जाती है और इनके अंदर डायरेक्शन चेंज हो जाती है। उसके बाद हम देखें क्या देखते हैं, मूवमेंट ऑफ एब्डोमेन। मूवमेंट ऑफ एब्डोमेन हम कैसे देखेंगे, ड्यूरिंग रेस्पिरेशन देखते हैं। उसके बाद कोई विजिबल पेरिस्टेसिस है नहीं है और विजिबल पल्सेशन वहाँ पर कोई प्रेजेंट नहीं है, ये हम देखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ आती है इंस्पेक्शन में, वो आता है आपका अदर साइड, जो हमें इसके अलावा देखना होता है। वो क्या क्या देखना होता है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया, हर्नियल ओरिफिस कोई प्रेजेंट है तो, स्वेलिंग या इम्पल्स ऑन कफिंग, स्पाइन देखते हैं हम, रिनल एंगल देखते हैं, लेफ्ट सुपुरा क्लेविकुलर नोड देखते हैं, ठीक है। ये आपका पार्ट आता है इंस्पेक्शन में, मेनली ड्यूरिंग एब्डोमिनल एग्जामिनेशन ऑफ एब्डोमेन। सेकंड आता है दोस्तों आपका पैल्पेशन। पैल्पेशन में देखिए सबसे पहले आता है सुपरफिशियल पैल्पेशन। सुपरफिशियल पैल्पेशन में हम क्या करते हैं, टेम्परेचर देखते हैं। कैसे देखते हैं, डोर्सम ऑफ हैंड से। सेकंड आता है टेंडरनेस। टेंडरनेस कैसे देखते हैं, टेंडरनेस से क्या पता चलता है, ये टेंडरनेस प्रेजेंट, एरिया ऑफ टेंडरनेस हमें देखना होता है। नेक्स्ट आता है आपका सॉफ्ट एंड गार्डिंग एंड रिजिडिटी। नेक्स्ट आता है रिबाउंड, टेंडरनेस प्रेजेंट है नहीं है। ये पार्ट था सुपरफिशियल पैल्पेशन का। नेक्स्ट आता है डीप पैल्पेशन। डीप पैल्पेशन में हम देखते हैं पैल्पेशन ऑफ लंप। क्या क्या हो सकता है, इंट्रा एब्डोमिनल है, एक्स्ट्रा एब्डोमिनल है। उसके बाद हम साइज, शेप, लोकेशन, एक्सटेंड, बॉर्डर, ये पैल्पेट करेंगे। उसके बाद कंसिस्टेंसी पैल्पेट करते हैं। मूवमेंट विद स्पेसन पैल्पेट करते हैं। मोबिलिटी देखते हैं। पल्सेटिलिटी देखते हैं। इफ लंप इन द लंबर रीजन, बाई मैनुअल पैल्पेशन एंड बैलोटमेंट हम करते हैं, ठीक है। ये दोनों पार्ट है पैल्पेशन का। उसके बाद दोस्तों आता है रेस्ट ऑफ द एब्डोमेन में हम क्या क्या पैल्पेट कर सकते हैं, लीवर, किडनी, स्प्लीन, ठीक है। ये हम पैल्पेट करते हैं हर बार ड्यूरिंग एग्जामिनेशन ऑफ एब्डोमेन। उसके बाद टेंडरनेस ओवर कोलोन, लोअर इंटरकोस्टल स्पेस एंड रिनल एंगल भी पैल्पेट करते हैं। स्क्रोटम भी हम पैल्पेट करते हैं। हर्नियल ओरिफिस, स्पाइन, पैरास्पाइनल एरिया, लेफ्ट सुपरक्लेविकल लिम्फ नोड को भी हमें पैल्पेट करना नहीं भूलना है। नेक्स्ट आता है आपका इंस्पेक्शन हो गया, पैल्पेशन हो गया। नेक्स्ट आता है परकशन। परकशन में देखिए, परकशन हम कहाँ करते हैं, ओवर द लंप एंड अराउंड द लंप। अपर बॉर्डर ऑफ लीवर डलनेस परकस करते हैं। लीवर स्पेन हम परकशन से देखते हैं। उसके बाद कंटिन्यूटी ऑफ लीवर डलनेस ओवर द लंप, स्प्लीन एंड रिनल एंगल को परकस करते हैं। फ्री फ्लूइड बाय फ्लूइड थ्रिल एंड स्कसन स्प्लैश इन केस ऑफ गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन, ठीक है। ये चीज़ें हम ऑब्स्ट्रक्ट परकशन में हमें ध्यान रखनी है, ये परकशन करना होता है। और आपका गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन में सक्सेशन स्प्लैश हम करते हैं।
लास्ट पार्ट आता है इसका ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन में हमें देखिए क्या होता है, और पेरिस्टल्सिस और बॉल साउंड हम सुनते हैं, ऑस्कल्टेशन ओवर द लंप हम ठीक है, और ब्रूट की कोई प्रेजेंट है नहीं है वो हम पता करते हैं ऑस्कल्टेशन से। वेनस कोई साउंड प्रेजेंट है तो वो भी हमें ऑस्कल्टेशन से पता चल जाता है। उसके अलावा हम पर रेक्टर पर वेजाइनल एग्जामिनेशन भी हम एग्जामिनेशन ऑफ एब्डोमेन में इंक्लूड करते हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों आपकी मैंने डिस्कस किया कि हमें कैसे कैसे आपका पैल्पेशन, परकशन, इंस्पेक्शन और ऑस्कल्टेशन करते हैं। नेक्स्ट इसी का पार्ट होगा कि हम जो डिफरेंट डायग्नोसिस ऑफ एब्डोमिनल लंप है वो हम कैसे डिफरेंट एरिया में किस किस क्या क्या डायग्नोसिस हो सकता है। तो होप कि दोस्तों इसी का आपको बहुत अच्छा आइडिया लग गया होगा कि हम कैसे एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करना होता है। तो थैंक यू, बाय।